सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं कलाचाँद उस्ताद। आज बात करेंगे तुलसी का पेड़ लेके। तुलसी का पेड़ एक एंटीबायोटिक है और बहुत ही अच्छा और बहुत ही खूबसूरत। बच्चा या बूढ़ा किसी का भी बुखार हो, ये तुलसी का पेड़ से उसका इलाज अगर आप करते हैं तो एक सीजन होता है सर्दी खांसी का, यानी ठंडा का या बरसात का मौसम का। जो बच्चा कभी स्कूल जाता है तो भीग जाता है, तो उसे अगर इस हिसाब से खिलाएंगे 7 दिन तो देखिएगा पूरा सीजन जो है उसे सर्दी खांसी बुखार नहीं होगा। और ये बहुत फ़ायदादायक है और इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इतना अच्छा है ये। और तुलसी का पेड़ मैं तो कहूँगा कोई भी धर्म का हो, कोई भी हो, वो अपना घर में उसका पौधा लगाए। अगर एक बार लगा देता है पौधा अगर घर में, तो अमर है, वो कभी नहीं मरेगा, वो जुग जुग जिएगा। क्योंकि तुलसी का पेड़ में फूल होता है, दाना होता है, यानी बिया होता है। वही बिया चारों ओर छिट के हजारों पेड़ फिर अपने आप जन्म ले लेता है, एक जंगल सा बन जाता है। अगर इस तरह का होगा तो आपका घर में सर्दी खांसी वायरस जैसे बीमारी आपका आंगन में, आपका घर में नहीं आ सकेगा। आप ज़रूर लगाइए। और ये जो तुलसी का पेड़ से जो आज मैं इलाज देने वाला हूँ सर्दी खांसी का, ये भी काफ़ी हद तक अच्छे हैं और ये प्राचीन कालों से चले आ रहा है। आज नया उठा है, डॉक्टर वगैरह दवा क्लिनिक में जाके ले आते हैं लोग, तो पहले यही था, यही से इलाज होता था और आदमी जो है बहुत दिन जीता था और उसका शरीर में, पहले का आदमी का शरीर में ताकत भी बहुत था। तो अगर बच्चा का बुखार हो तो आप क्या कीजिएगा, 8 साल 7 साल 6 साल से लेके 8 साल 10 साल 12 साल का 14 साल का बच्चे तक, आप 6 साल से 14 साल का बच्चा होगा तो उसे 5 पीस तुलसी का पत्ता तोड़ लीजिए। पक्का नहीं, एकदम पत्ता नहीं चाहिए, मीडियम साइज का पत्ता चाहिए, एकदम छोटा नहीं और एकदम बड़ा नहीं, मीडियम साइज का 5 पीस पत्ता ले लीजिए। लेने के बाद उस पत्ते को नॉर्मल पानी से बढ़िया से धो लीजिए, धूल मिट्टी रहता है। धोने के बाद वही पत्ता वो अगर चिबा के खाए, चबा के, तो बहुत ही अच्छा। सुबह खाली पेट उस बच्चे को दे दीजिए। और 1 चम्मच ओरिजिनल अगर मधु यानी मधुमक्खी का मधु मिलता है तो ये बहुत ही अच्छा है। 1 चम्मच मधु और 5 तुलसी का पत्ता उसे दे दीजिए। बढ़िया से मुंह में चबा के एकदम पेस्ट करके उसे घोंट लेने बोलिए। 1-1.5 घंटा बाद बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए नाश्ता वास्ता आप दे सकते हैं। और नहीं तो उस 5 तुलसी का पत्ता को धो के किसी चीज़ में उसे पीस के आप रस बना लीजिए। 1 चम्मच या आधा चम्मच जो रस होता है उसको बना लीजिए। 1 चम्मच रस या आधा चम्मच रस, सबसे अच्छा होगा 1 चम्मच रस हो जाए, चाय चम्मच का। वही रस के साथ 1 चम्मच मधु उसमें डालिए। डाल के बच्चे को 7 दिन पिलाइए। पूरा सीजन उसको बुखार सर्दी खांसी नहीं लगेगा। 7 दिन पिलाइए। अगर बुखार हुआ है तो ये भी पिलाइए। देखिए किसी भी डॉक्टर के पास जाने का ज़रूरत नहीं है। देखिए एकदम कच्चा जड़ी बूटी तुलसी का पेड़ से देखिएगा अच्छा हो जाएगा। और ये तुलसी का पेड़ एक ऐसा पेड़ है, इसे आप चाय बना के भी पी सकते हैं। थोड़ा सा चीनी, तुलसी का पत्ता और इसमें तेज का पत्ता, लौंग, इलाच डाल के इसे चाय बनाइए, बना के पीजिए। एक अलग ही स्वाद है, बहुत ही अच्छा स्वाद है इसका, इतनी अच्छा स्वाद है तो आप बता नहीं सकते हैं। अगर आप बड़े हैं तो आपको 15 पीस तुलसी का पत्ता लेना है। आप चबा के खाइए या उसका रस बनाइए। बनाने के बाद उसमें 1 चम्मच या 1.5 चम्मच ओरिजिनल मधुमक्खी का मधु मिलाइए। मिला के उसे आप पीजिए 7 दिन।
देखिए आपको भी पूरा सीजन सर्दी खांसी बुखार वायरस जैसे सर्दी खांसी बुखार आपको नहीं होगा। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप काला जीरा ले लीजिए 1 चम्मच और 15 पीस तुलसी का पत्ता। अगर आप बड़े हैं 18 साल के ऊपर आपका उम्र है तो ले लीजिए 15 पीस तुलसी का पत्ता और 1 चम्मच काला जीरा लेके अब दोनों को एक साथ पीस लीजिए। पीस के छान लीजिए रस, और उसी रस को आप हल्का सा उगलाइएगा नहीं, किसी भी चीज़ में रख के आप गरम कर लीजिए, हल्का सा गरम एकदम करके आप सुबह खाली पेट पी जाइए। 7 दिन पीजिए, देखिए आपका शरीर में किसी भी किस्म का वायरस बीमारी नहीं आएगा। आप 7 दिन में अच्छे हो जाएंगे अगर आपका बुखार रहेगा तो। अगर नहीं है तब भी आप पी सकते हैं, पीजिए, देखिएगा उस सीजन में आपको बीमारी नहीं पकड़ेगा। और इसे तो मैं कहूँगा 1-2 पत्ता ऐसे ही तोड़ के पेड़ से आप धो के उसे चबा के उसका रस जो है अपने अंदर खाली पेट घोंट लीजिए। देखिए आपको कभी नहीं होगा सर्दी खांसी बुखार और वायरस जैसे बीमारी। ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही हेल्पफुल है, तो इसे आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। 18 साल से किसी भी उम्र का आदमी इसे पी सकता है 15 पीस करके, औरत हो या मर्द हो, पीजिए, देखिए आपका शरीर एकदम स्ट्रॉन्ग रहेगा और अच्छा रहेगा। तो मेरे चैनल में जाइए, और भी वीडियो दिया हुआ है, जाइए देखिए और अपना जीवन खुशी से बिताइए। आज के लिए इतना ही। मैं कालाचाँद उस्ताद, धन्यवाद।